सर्दी खांसी का घरेलू इलाज 10 तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च पानी में मिलाकर चाय की भांति उबालें। फिर इसमें थोड़ा सा गुड़ और सेंधा नमक डालकर पीना चाहिए। इससे जुखाम में लाभ मिलता है। नंबर 2, कपूर की पोटली बनाकर नाक से सूंघने से बंद नाक खुल जाती है। नंबर 3, जब तक सर्दी जुखाम ठीक न हो जाए, सुबह शाम अदरक के साथ शहद चूसने से आराम रहेगा। नंबर 4, पानी में 5 अंजीर को डालकर उबाल लें और इसे छानकर इस पानी को गरम गरम सुबह और शाम को पीने से जुखाम में लाभ होता है।